हेलो गाइस, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, सुप्रभात। तो सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यारा प्यारा प्रणाम। राधे राधे, जय श्री कृष्ण, सुप्रभात। तो स्वागत है आप सभी का मेरे नए ब्लॉग में। और मैंने कर दिया ब्लॉग की शुरुआत। तो भाई मौसम की तो क्या ही बात करूं। तो आज तीसरा दिन हो गया है, यहाँ बारिश नहीं हो रही है क्योंकि बीच में लगातार बारिश हो रही थी। और आज तीसरा दिन हो गया है तो यहाँ भी मतलब बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है दिन में, क्या सुबह से भी। और कल शाम मौसम तो बन गया था बारिश का, लेकिन नहीं हो पाई। कहीं और हुई होगी, इधर तो नहीं हुई। और ये देखो, तो आज से हो गई है जून की छुट्टियां भी शुरू। आज तो वैसे भी संडे है, लेकिन जून की छुट्टी भी शुरू हो गई है आज से। और ये देखिए, हमारा पानी आज तीसरे दिन आ रहा है। तो ये सुबह सुबह बैठ गई है पहले कपड़े धुलने के लिए, क्योंकि आज तीसरा दिन है। 2 दिन परसों से पानी बंद हो रखा है, बिल्कुल पानी नहीं आ रहा था। हम टंकी के पानी से कर रहे थे अपना काम पूरा। और आज आ रखा, तो ये सुबह सुबह कपड़े धोने बैठ गए यहाँ पे। तो इसमें तो निपटा दें अपने कपड़े। और बाकी ये हीरो भी लेके बैठा था यहाँ पे अपना बैडमिंटन में। तो बैडमिंटन को तोड़ रखा है इसने। बॉल भी इसकी कल शाम वहाँ चले गई थी कहीं, अब इसके लिए दूसरी बॉल लानी पड़ेगी। और मैं भी निपटा लेती हूँ अपना अभी सुबह का काम फटाफट। तो देखते हैं पानी आता है कि नहीं आता है। अभी तो आ रहा है, तो दिन का पता नहीं क्या है। तो मतलब तीसरे दिन आ रहा है पानी। और अभी देखते हैं कितनी देर तक आता है। तो फटाफट मैं भी निपटा लेती हूँ अपना अभी का काम। और फिर गर्मी भी बहुत ज़्यादा हो रही है, बाप रे बाप, इतनी गर्मी यही हो रही है। तो जहाँ गर्मी होती है वहाँ तो पता नहीं क्या ये हाल हो रहे होंगे। तो आसमान भी ऐसी गुम हो रखा है। तो कल शाम तो आई हुई हल्की बूंदें आ भी गई थी बारिश की, ऐसी चले गई वापस से। तो पता नहीं, नहीं बनाऊँ ऊपर वाले का विचार कि यहाँ पानी बरसे आज। तो देखते हैं आज क्या होता है। तो नहीं दिखता। तो ये छुप रहा है अनंता भी आ गया फिर से ऊपर है। खाना क्या है, अभी नाश्ता नहीं करना है। पहले नाश्ता कहाँ करा अभी। तो अभी मैं आ रखी हूँ दुकान पे, और मेरे साथ आ रखा है ये हीरो भी, जो पीछे है, दिख रहा होगा आपको। ये देखो, तो अभी आ रखे हैं हम दोनों दुकान पे। और मौसम भी है ऐसी बन रखा है भाई, न बारिश हो रही है न साफ हो रहा है। आसमान धुंध फैली हुई है, जिसकी वजह से गर्मी हो रही है। ये क्या लिया कहीं जाओ बाबा रे। तो मैं आ गई हूँ अभी दुकान से ऊपर। और जैसे मैं यहाँ पर पहुँची तो ये देखो, यहाँ पे एक गाड़ी यहाँ लग गई है यात्रियों की। और देखो, तो सबको दवाई लेनी है। तो जैसे जिसको चाहिए वो दवाइयाँ ले रहा है। पहाड़ी रास्ता है, पहाड़ी रास्तों में हालत ख़राब हो जाती है यात्रियों की। तो अभी तक रही मैं दुकान पे, आ गई हूँ अभी ऊपर। तो अब कर लेते हैं हम लोग फटाफट नाश्ता, और फिर उसके बाद फिर जाना है दुकान पे। सीढ़ी के बीच ए देखो गाइस, बंदर पहुंच गए अपने बच्चे सहित यहाँ पे। खांसी हो रही, खांसी भी हो रही है उसकी। कुछ गले में ला रखा है भर के। हमारा खाना पीना तो हो गया है अभी। और तो देखो, मौसम भी एकदम बारिश के लिए हो गया है। और अभी तो हवा भी चलने लग गई है थोड़ा थोड़ा करके। तो अभी देखते हैं क्या होता है। होती है बारिश की, नहीं होती है। 2 3 तीसरा दिन हो गया आज, और बारिश हो ही नहीं रही है। तो इस वजह से गर्मी भी भयंकर महसूस हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। तो सुबह के शाम के टाइम पे तो ठंडी ठंडी हवा चलने लग गई है। अभी भी हो रही है। या तो कहीं बारिश हो रही है, और पता नहीं। अभी तो नहीं हो रहा है उतना गर्म है, लेकिन सुबह से बहुत ज़्यादा गर्म हो रहा था। तो अभी देखते हैं तो क्या क्या होता है। तो यात्री भी अपनी चरम पे है। तो अभी देखते हैं क्या होता है। होती है बारिश की, नहीं होती है फिलहाल।
तो मैं आ गई हूँ अभी फिर से दुकान पे और ये भी आ चुका है मेरे साथ में। तो इसके पापा जा रखे हैं अभी खाना खाने के लिए। अभी थोड़ी देर तक हैं हम यही दुकान पे। जब इसके पापा आ जाएंगे खाना खा के तब हम भी चले जाएंगे ऊपर। तो ये देखो आज तीसरा दिन हो गया, बारिश नहीं हो रही है तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। देखो हमने भी पंखा लगा दिया है, जबकि इधर पंखे की ज़रूरत थी नहीं बिल्कुल भी। तो आज 2-3 दिन हो गए, 2-3 दिन से बारिश ही नहीं हो रही है तो बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। और ये देखो ये ठंडा पी रहा है अभी, इसको भी इतनी गर्मी हो रही है कि ठंडा पी रहा है ये। तो पीछे से पंखा भी लग रखा है। तो भैया पता नहीं कब होगी बारिश और कब थोड़ा गर्मी से थोड़ा राहत मिलेगी। तो आजकल का मौसम तो भाई ऐसी है, ज़रा सी बारिश हो गई एक तो फिर बढ़िया हो जाएगा मौसम। अभी तो अभी ऐसी गर्मी हो रही है दिन में कि पूछो ही मत। खत्म हो चुका है। तो फिलहाल तो हैं अभी हम दोनों यहीं पे क्या कर रहे हैं।